हाय व्यूअर्स, वेलकम टू माय चैनल में हनी। तो व्यूअर्स, उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे। वीडियो देखने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि आपको मेरी मजीद अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। इसके साथ साथ मेरे चैनल को लाइक भी करिए। तो व्यूअर्स, आज मैं लाई एक बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी जो ख़ास तौर पे एक्नी स्कार्स, डीपली एक्नी स्कार्स यानी कि पेट्स, एक्नी पिट्स या पिंपल पिट्स के लिए है। यानी कि जो आपके एक्नी और पिंपल्स के बाद जो निशानात रह जाते हैं, उसके बाद जो डार्क गड्ढे हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा डीपली गड्ढे हो जाते हैं, जो हमारे चेहरे में बहुत बदनुमा लगते हैं और बहुत ही बुरे लगते हैं। और ये ख़ास रेमेडी जो आज मैं बना रही हूँ वो ख़ास संजीदा परवीन के लिए, जो मेरी प्यारी से सब्सक्राइबर हैं, जो अपने एक्नी और पिंपल्स के पिट्स और उसके गड्ढों की वजह से बहुत ज़्यादा परेशान है। तो उनके लिए ये ख़ास रेमेडी, जिन्होंने बहुत ज़्यादा ट्रीटमेंट करवाई, रेमेडी यूज़ की है, जिनसे इनको फ़र्क नहीं पड़ा, तो मैं इनसे रिक्वेस्ट करूंगी कि आप ये रेमेडी ज़रूर यूज़ करें। और ये रेमेडी जो है कम से कम आपने 15 से 20 दिन रेगुलर यूज़ करने के बाद उसका रिजल्ट देखना कि आपको इससे कितना % जो है फ़र्क पड़ा है। तो आपने जब आपको ज़्यादा फ़र्क पड़े तो आपने 2 से 3 महीना इस रेमेडी को रेगुलरली यूज़ करना है, क्योंकि रेमेडी जो होती हैं, होम रेमेडीज़ जो होती हैं, वो ज़्यादा जल्दी असर नहीं करती हैं, और क्रीमें जो होती हैं वो असर करती हैं लेकिन कभी किसी पे असर भी नहीं करती। तो आपने ये ज़रूर यूज़ करना है। और इसके साथ साथ मैंने जो स्किन ए और इग्नाइट स्किन वाइटनिंग क्रीम का जो रिव्यू दिया था, आपने उन दोनों क्रीमों को भी, अगर आपको मिल जाए, अगर स्टोर्स में आपको अवेलेबल हो, तो आप वो भी क्रीम यूज़ कर सकते हैं अपने एक्नी पिट्स के लिए, क्योंकि एक्नी पिट्स यानी स्कार्स डीपली जो हो जाते हैं गड्ढे, वो बहुत टाइम लेते हैं सही होने में। तो इसके लिए आपके लिए बहुत ही ख़ास रेमेडी लेकर आई हूँ जो बहुत ही ख़ास है। और ये संजीदा परवीन जो मेरी प्यारी सी सब्सक्राइबर हैं, तो मैं उन्हें रिक्वेस्ट करूंगी कि आप ये रेमेडी जो है यूज़ ज़रूर करें, इससे आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। तो इसके लिए आपको चाहिए एक अंडा यानी कि एक एग, और आप इसमें यूज़ करेंगे कॉर्नफ्लोर, मकई का आटा यानी कि कॉर्नफ्लोर आपने असली लेना है। अपने सामने पिसा हुआ आटा आपको मिल जाए तो बहुत ही अच्छा, मगर डब्बे का आपने नहीं लेना, क्योंकि डब्बे का जो आटा होता है उसमें बहुत सारी प्रिजर्वेटिव्स होती हैं यूज़, ताकि उसको स्टे किया जाए बहुत दिनों के लिए। तो आपने खालिस लेना है, यानी कि असली चीज़ यूज़ करनी, ताकि आपको ये जल्दी असर करे। तो आप इसमें यूज़ करें मकई का आटा। और इसमें जो मैं एक तीसरा इंग्रेडिएंट यूज़ करूँगा, आपने शायद यूट्यूबर के किसी भी चैनल में नहीं देखा होगा। जी हाँ, इसमें मैं यूज़ करूँगी चिकन लीवर यानी कि चिकन की कलेजी। और ये फ्रेश कलेजी है, आपने इसे बस 1 टेबल स्पून यूज़ करना, क्योंकि चिकन लीवर के जो कॉड लीवर ऑयल भी मिलता है जो एंटी एजिंग भी यूज़ होता है, और ये सारी चीज़ें जो होती हैं कॉस्मेटिक चीज़ों में ज़्यादा यूज़ की जाए। चिकन लीवर जो है बहुत ही ज़बरदस्त, ये जो एक्नी के डीपली स्कार्स यानी कि पिट्स जिसे हम कहते हैं, यानी कि जो कड़े होते हैं, उसे रिकवर करने में बहुत ही जल्दी जो है इफेक्ट देता है, बहुत जल्दी आपको ये रिकवर करेगा। आपने क्या करना है, मैंने एक चिकन लीवर का जो है पेस्ट बना के रख लिया था। आपने क्या करना है, एक बाउल लेना है और इसमें आपने डालना है 1 टेबल स्पून कॉर्नफ्लोर यानी कि मकई का आटा भरकर आपने 1 टेबल स्पून डालना है। और फिर हम इसमें डालेंगे 1 टेबल स्पून चिकन लिवर। और आपने ये यूज़ करना, ये थोड़ा सा तो आपको थोड़ा अजीब सा लगेगा, मगर ये आपकी एक्नी पिट्स को, यानी कि पिंपल्स के पिट्स, एक्नी पिट्स, यहाँ तक कि चिकन पॉक्स जो हो जाते हैं, उसके भी स्कार्स जो हो जाते हैं यानी कि गड़े हो जाते हैं, उसे भी रिकवर करेगा। आप ये ज़रूर यूज़ करें, आपको ये रेमेडी बहुत जल्दी असर करेगी आपकी स्किन में, और आपको बहुत फ़र्क पड़ेगा। और आपने इसमें एक यूज़ करना है एक अंडा यानी कि 1 एग। आपने क्या करना है, इन सबको डालकर अच्छी तरीके से फोक की मदद से आपने इसे मिक्स करना है। बहुत ज़्यादा मिक्स करने के बाद इसका मिक्सचर बहुत ही जो है थिक नहीं होता, मगर बहुत ज़्यादा लिक्विड भी नहीं होगा। आपने इसे अच्छे से मिक्स करने के बाद अपने चेहरे में जो है अप्लाई करना है 20 से 25 मिनट के लिए। 20 से 25 मिनट के बाद आपने इसे यूज़ करने के बाद ठंडे पानी से धो लेना है। ये आपके चेहरे में बहुत जल्दी इफेक्ट करेगा और बहुत ही ज़बरदस्त सी रेमेडी, और शायद ही अपने यूट्यूबर की किसी भी चैनल में देखा होगा, क्योंकि ये रेमेडी जो है बहुत जल्दी असर करेगी। और आपने इसे यूज़ करने के मुझे कमेंट भी करना है कि आपको ये कैसा लगा, क्योंकि ये यूज़ किया हुआ है, ये रेमेडी जो है बहुत ही ज़्यादा असर करने वाला। आपने अच्छे से
से मिक्स करने के बाद इसे अपने चेहरे में अप्लाई करना है। इसे अप्लाई करने के बाद आपने बस इसे अप्लाई करने के बाद धो लेना 20 से 25 मिनट के बाद। आपको ये कम से कम 2 से 3 महीने यूज करना है। ये रेमेडी बहुत ही जल्दी असर करेगी आपके चेहरे में और आपको उसका इफेक्ट जो है बहुत जल्दी मिलेगा। तो मैं उम्मीद करती हूँ व्यूअर्स आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। तो और मैं आप संजीता परवीन को भी रिक्वेस्ट करूंगी तो आप ये जरूर ये रेमेडी यूज करें, क्योंकि जरूरी नहीं कि अगर आपको कोई रेमेडी असर नहीं की तो आपको ये रेमेडी भी ये असर नहीं करेगी। तो आपने मुझे कमेंट भी करना है, मुझे आपको और भी चीजें बतानी होगी तो मैं बता दूंगी। तो उम्मीद करती हूँ व्यूअर्स आपको मेरी वीडियो पसंद आएगी तो मेरे चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को क्लिक करना ना भूलिएगा ताकि आपको मेरी मजीद अच्छी वीडियोस की नोटिफिकेशन जो है वो मिलती रहे। इसके साथ साथ इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें और साथ ही साथ कमेंट भी जरूर करें। अपना और अपनी स्किन का ख्याल रखें। गुड बाय।